हे फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एजी सॉल्यूशन मोटर स्पोर्ट्स में। आज हम देखेंगे कि रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 आता है। इसमें सेल में दिक्कत होती है तो सेल बेयरिंग और वन वे चेक करना पड़ता है, तो वो कैसे करते हैं आज हम देखेंगे इसी वीडियो में। सबसे पहले ये साइड का कवर है, वो सारे बोल्ट निकाल कर वायर निकाल लेते हैं और साइड का कवर खोलते हैं। ये इसका प्लेट है, ये टाइमिंग चेन है इसकी, वन वे, ये पूरा वन वे का सेट है इसमें। क्लासिक 350 में ये पूरा सेल का चक्कर है। इसके पीछे सेल की बेरिंग आती है। अगर इसके पीछे की बेरिंग में खराबी होती है फिर भी सेल लगने में दिक्कत होती है, तो आज हम इसकी बेरिंग ही चेंज करेंगे। आप देख सकते हैं ये बेरिंग पूरी टूट गई है। हमें ये बेरिंग चेंज करनी है जिससे सेल प्रॉपर तरीके से वर्क कर सकेगा। ये नई बेरिंग है, आप देख सकते हैं पूरे अच्छी तरीके से आती है।